दोस्तों यह इलेक्ट्रोड होल्डर जो वेल्डिंग का एक अहम पार्ट होता है और इसको आप बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। इसकी कीमत मार्केट के अंदर लगभग 1000-1200 रुपए होती है और आप घर पर भी बहुत शानदार तरीके से इसको आसानी से बना सकते हैं और इसकी लाइफ भी बहुत ज्यादा होती है। देख सकते हैं किस प्रकार टेक्निक के माध्यम से इसको तैयार किया गया है। आई होप वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। थैंक यू सो मच।